मेरी गेतीए मेरे वालों भी तेनू बहुत बहुत वधाइया जिन्हें मेनू पोते का मूंह खा लिया आ। ठीक है बीबी जी, तुसी फिक्र ही ना करो, जीतां दे हुंदे कोई बीबी जी दी सेवा च कमी रह जाए ये तो कदी हो ही नहीं सकता। अहीं ते कदों दे आ दिन देखदे हां कि कदों परमात्मा आ दिन लियावे। किन्ने सच्चे सुच्चे जे तुसी दोवें जी। कवल बिलकुल सही सोचिया तुसी, वाकया ही मेरे भी दिल ते ना इदां ही बोझ रहिंदा आ कि अहीं आंटी नूं झूठ बोलण डए आ, अहीं आंटी नूं धोखे विच रखण डए आ। ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਵੀ ਸੋਚਿਆ ਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਸੋਚਿਆ ਆ। ਮਾਏ ਰਹਿਮਤ ਸਾਡੀ ਸਕੀ ਕੁੜੀ ਨਹੀਂ ਆ। ਤੁਹਾਡੀ ਕੁੜੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਿਆ ਤੂੰ? ਮੰਮੀ ਮੈਂ ਤੇ ਦੁੱਧ ਲੈਣ ਗਈ ਸੀ। ਯਾ ਫੜਾ ਇੱਧਰ ਦੁੱਧ, ਮੂੰਹ ਵੱਲ ਵੇਖੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਮੇਰੇ ਵੱਲ। ਮੰਮੀ ਤੁਸੀਂ ਰੋਕਣਾ ਪਾਓ, ਆਪਾਂ ਦੋਵੇਂ ਜਾਣੇ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਕਰਨ ਜਾਇਆ ਕਰਾਂਗੇ ਸਕੂਟਰੀ ਤੇ। ਆਹ ਹਾ ਹਾ, ਕਿੱਦਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲਾਲਚ ਦੇਣ ਦੀ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਦਾ? ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲਾਲਚ ਨਾ ਦੇ, ਨਾਲੇ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਕੂਟਰੀ ਤੇ ਕਾਲਜ ਆਇਆ ਕਰੂਗੀ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਮਗਰ ਫਿਕਰ ਲੱਗਣਾ ਵਾ ਉਹਦਾ ਹੱਲ ਕਿੰਨੇ ਕਰਨਾ? ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇ ਤੱਕ ਆਏ ਨਹੀਂ, ਫੋਨ ਲਾਉਂਦੀ ਆ ਮੈਂ। ਤੁਸੀਂ ਆ ਗਏ, ਮੈਂ ਤੇ ਜੇ ਫੋਨ ਲਾਉਣ ਹੀ ਲੱਗੀ ਸੀ। ਹਾਂ ਆ ਗਿਆ, ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਸਰਕਾਰੀ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਾਈਮ ਕਿੰਨਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਆ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਫਿਕਰ ਤੇ ਹੋਣਦੀ ਸੀ ਨਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੇ ਤੱਕ ਆਏ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ। ਹੋ ਗਿਆ ਕੰਮ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਗਏ ਸੀ? ਕੰਮ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਉੱਥੇ ਆਪਣਾ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਲੱਗਾ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਬੋਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਐਰਕਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਸਮਝਾ ਦੀ ਜੀਤੂ ਨੂੰ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੇ, ਹਰ ਵਾਰ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਪਾਸ ਹੋਇਆ ਜਾਣਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਥੇਰਾ ਸਮਝਾਉਂਦੀ ਹਾਂ ਪਰ ਮੰਮੀ ਨੇ ਵਿਗਾੜ ਛੱਡਿਆ ਵਾ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਉਹ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਪਤਾ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲੱਗ ਗਏ ਉੱਥੇ? ਉਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਵਾ, ਪਰ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਮੰਨਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਉਦੋਂ ਮੰਮੀ ਗੁੱਸੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੰਦੇ। ਮੰਮੀ ਗੁੱਸੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੰਦੇ, ਫਿਰ ਵੀ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਸਮਝਾਇਆ ਕਰ। ਹੁਣ ਜੇ ਇੱਦਾਂ ਹਰ ਵਾਰ ਇਹਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦੇ ਕੇ ਪਾਸ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਆਪਣੇ ਪੱਲੇ ਕੀ ਰਹਿਣਾ ਆ? ਉੱਪਰੋਂ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈਗਾ ਜ਼ਮੀਨ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਰਹਿ ਗਈ ਅੱਗੇ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਗੀਰਦਾਰ ਰਹਿ ਗਏ ਆ। ਆਹੋ, ਜਦੋਂ ਬੇਫਜ਼ੂਲੇ ਪੈਸੇ ਵਰਤੇ ਜਾਣੇ ਆ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਗੱਲ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਬਲਜੀਤ ਨਾਲ ਕਰਾਂਗੀ ਨਾ ਗੱਲ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਪਾਸ ਕਰਾਉਣ ਕਰਕੇ 2 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵਾ ਤੇ ਹੁਣ ਮਨ ਲਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਲਾ। ਆਹੋ ਦੱਸਦੀ ਦੱਸਦੀ, ਦੱਸਣਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆ? ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਆ ਕੰਮ ਕਰਾਇਆ ਵਾ ਨਾ, ਸਾਡੀ ਗਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਈ ਆ 50,000 ਰੁਪਇਆ ਤੇ ਉਹਨੇ ਹੀ ਲੈ ਲਿਆ। ਸ਼ੁਗਰ ਕਰ ਅਜੇ ਕਿ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰੀ ਕੰਮਾਂ ਵਿੱਚ ਪੈਸੇ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਕਈ ਵਾਰ ਕੰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਉੱਦਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਮੰਨੀ ਨਹੀਂ, ਨਾਲੇ 2 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਵੀ ਬਚ ਜਾਣਾ ਸੀ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਸੋਝੀ ਆ ਜਾਣੀ ਸੀ। ਫਿਰ ਕੀ ਸੀ, 1 ਕਲਾਸ 'ਚ 2 ਸਾਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ। ਤੂੰ ਤਾਂ ਹਾ ਗੱਲ ਹੌਲੇ ਜਿਹੇ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ ਆ ਕਿ 1 ਕਲਾਸ 'ਚ 2 ਸਾਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਵੀ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਹੋਣੀ ਸੀ। ਹੈਂ, ਸਾਰੇ ਸਕੂਲ 'ਚ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਸੀ ਕਿ ਜਾਗੀਰਦਾਰਾਂ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਫੇਲ ਹੋਇਆ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਬਾਹਰੋਂ ਬਾਹਰ ਆਹ ਕੰਮ ਕਰਾ ਲਿਆ ਆ, ਮਾਸਟਰਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਆਪਣੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੈਗੀ ਸੀ। ਪਰ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਸੋਝੀ ਆ ਜਾਣੀ ਸੀ ਨਾ। ਉਹ ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਖੋਰੇ ਸੋਝੀ ਆਉਣੀ ਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ, ਪਰ ਹੱਡੀ ਮਿੱਟੀ ਪਲੀਤ ਹੋ ਜਾਣੀ ਸੀ। ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ 1 ਵਾਰੀ ਜੀਤੂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਵੇਖਦੀ ਹਾਂ। ਆਹੋ ਸਮਝਾ ਉਹਨੂੰ ਜੇ ਸਮਝਦਾ, ਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਕੁਝ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਔਖਾ ਭਾਰਾ ਹੋਣਾ ਉਹਨੇ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ ਅਰਮਾਨ ਤੇ ਉਹ ਲਿਆਵਾਂ ਰੋਟੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ। ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਤਾਂ ਭੁੱਖ ਹੈ ਨਹੀਂ ਆ, ਘੜੀ ਕੁ ਠਹਿਰ ਕੇ ਲਿਆਈ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਆ, ਆਹ ਲੈ ਜਾ ਆ ਰੱਖਦੀ ਆ। ਠੀਕ ਆ। ਹੁਣ IPL ਦੇਖਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਓਪੀਨੀਅਨ ਦੇ ਕੇ ਜਿੱਤ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਨਾਮ lotus365.in ਤੇ। ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛੇ ਜਾਣਗੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਟੌਸ ਕੌਣ ਜਿੱਤੂਗਾ, ਮੈਚ ਕੌਣ ਜਿੱਤੂਗਾ। ਆਪਣਾ ਓਪੀਨੀਅਨ ਦੇ ਕੇ ਜਿੱਤੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਨਾਮ। lotus365.in ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰੋ ਅਤੇ ਪਾਓ 365 ਰੁਪਏ ਦਾ ਬੋਨਸ। ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ 24 ਘੰਟੇ 1 ਤੋਂ 1 ਕਸਟਮਰ ਸਪੋਰਟ ਮਿਲੂਗੀ। ਇੱਥੇ ਖੇਡ ਰਹੇ ਨੇ 10 ਮਿਲੀਅਨ ਤੋਂ ਵੱਧ ਯੂਜ਼ਰ। ਇੱਥੇ ਕ੍ਰਿਕਟਰ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੁਐਸਚਨ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆਨਸਰ ਦੇ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਨਾਮ। ਨਵਾਜੁਦੀਨ ਸਦੀਕੀ, ਕਾਜਲ ਅਗਰਵਾਲ, ਨੇਹਾ ਸ਼ਰਮਾ, ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬ੍ਰਾਂਡ ਅੰਬੈਸਡਰ ਨੇ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਵੇਟ ਕਿਸ ਗੱਲ ਦੀ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰੋ lotus365.in ਤੇ ਲਿੰਕ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਵਿੱਚ ਪਿੰਨ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਜੀਤੂ, ਉਹ ਜੀਤੂ ਜਾਮਰਾ ਬਾਊ, ਉਹ ਪਰਲੇ ਖੇਤ ਵਾਲੀ ਮੋਟਰ ਵੇਖ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਜਾ ਬੰਦ ਕਰ ਆ। ਜੀਤੂ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਡਿਆ ਵਾਂ। ਉਹ ਮੈਂ ਆਪ ਚੱਲ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਬੜੇ ਆ, ਤੂੰ ਸਿਰਫ ਜਾਣਾ ਵਾ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਪੈਲੀ ਵੇਖਣੀ, ਜੇ ਭਰ ਗਈ ਹੋਊਗੀ ਨਾ ਤੇ ਮੋਟਰ ਬੰਦ ਹੀ ਕਰਨੀ ਜਾ ਕੇ। ਚਾਚਾ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਵਾਂ, ਵਾਰ ਵਾਰ ਕਹਿਣ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਆ, ਜਾ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰ। ਬੀਬੀ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਇਹਨੂੰ, ਤੁਹਾਡੇ ਆਖੇ ਨੇ ਲੱਗਣਾ ਵਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਡੰਗਰਾਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਡਾਉਣਾ, ਪੱਠੇ ਪਾਉਣੇ, 100 ਕੰਮ ਆ ਮੈਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਆਖੇ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਇਹਨੇ। ਜੀਤੂ ਜਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ, ਕਰ ਆ ਮੋਟਰ ਬੰਦ, ਆ ਕੇ ਗੇਮ ਖੇਡ ਲਈ,
सारा दिन गेम ही खेडनी है, केड़ा कोई होर काम है तेनू? दादी जी तुम भी वह गल करी जान दे, क्या तो है मैं चाचे ने चल जाना वा, इको बंदा रह गया बस मरन वाला। वे आके मार ली बंदे, गेम नू इत्थे ही रोक ला, जा के सियाने दे भी आखे लग जीदा आ। दादी जी ये ऑनलाइन गेम वा, ये तो खत्म होगी तो फिर ही जाया जाना मेरे को। ओए जदों नू आ तेरी गेम मुकनी है ना, उदों नू लागे लागे गुआंढियां दी पैलियां भर जानियां, क्यों किसे दे नाल साडा कपट करवाउणा ईओ। नहीं बलजीत तेन समझ नहीं लगती, अगले सियाने बयाने तेरिया कि मिनट कंटे आ, तू फोन दे वड़िया वा, हार के मैं अंदर आवाज सुन के आई हाँ। तेरी महां जे फोन ने मत मार के रखी है, हर वेले गेम दे वेची वड़िया रहना वा, पढ़ाई का भी फिक्र हैगा कि नहीं? नहीं मैं उन्हू प्यार ना कह रही हाँ, तो तेरा गुस्से ना बोलना कोई ज्यादा जरूरी है उन्हू? मैं नहीं जे जाना, जो मर्जी कर लो, सारी मेरी गेम खराब करके रखती है। जे हाँ गल है ना, जा सोनू जा के कर मोटर बंद, उन्हें नहीं गा जाना। लिया इधर मुंडे का फोन फड़ा, एवं औखी भारी हो ही जानी है, आहो दी उम्र ओदी गेमा खेडन दी। आहो ओदी गेम ना खराब होवे, इस चीज की तुहानू बड़ी फिक्र आ, जिहड़ी ओदी जिंदगी खराब होंदी आ ओदे बारे कदी सोचिया जे? नहीं तू बहुती जगीरदार नहीं ना बनिया कर, सारी उम्र पई आ ओदी जिंदगी बन च, एवं बहुता रोब ना मुंडे ते मारिया कर। मम्मी जी जे तुसी हुण तो इहनू काम करना डाओगे ना, फिर इन्हें वड्डे होके भी काम करना, नहीं तो इन्हू आदत बन जानी आलसी रहन दी, ते पढ़ना लिखना तो इन्हू अगे नहीं होंदा, नलायक अगे एक नंबर दा वा। नहीं एवें ना बहुता खपदी रहा कर, मुंडे इन्ना की पढ़ते होंदे आ, तू मैनू ये दस भी चंडीगढ़ बिक्रम गया ही जिहड़े काम, वह होया कि नहीं होया? हाँ जी हाँ जी हो गया काम, कराता ढाडे लाडले नू पास। हैं सच्ची? दादी मैं पास हो गया। जीतू तू बहुता खुश ना हो भी कि मैं पास हो गया वा, तेनू पता तेरे प्यो ने चंडीगढ़ किन्ने फेरे मारे आ, टाइम वेस्ट होया वह वक्खरा, जेडे पैसे वेस्ट होए वह वक्खरे, ते जे कोई मुकर जांदा ना सारे पैसे मिट्टी हो जाने सी, ये सिर्फ तेरी अणगहली करके होया, ते एक तेरी दादी दी शह देण करके। जे तू मन ला के पढ़ाई कीती हुंदी अपने नंबरां ते पास हुंदा ना, ते पैसे दी बचत हो जानी सी। नहीं जे तुसीं पैसे ला ही दित्ते आ ते हुण तुहानूं मेहणे मारी जाणे आ पैसिआं दे, कोई नहीं आपे मेरा पुत मेहनत करूगा ना, आपे अपने दम ते पास हो जूगा हुंदे साल नूं। आहो पास होगा जे सामना तुसी उन्हूं शह दिंदे ना कि गेम खेड, कोई गल नहीं ये सामना नहीं उन्हें पास होना। 2.5 लाख रुपया लगा वा, ते मूंह ना कह दी दा वा 2.5 लाख रुपया किन्ना हुंदा वा? फिर की होया जे इन्ने पैसे लाए आ ते आपां जगीरदार हुंदे आ, सारा कुछ तो हैगा अपने कोल, केड़ी किस चीज़ की कमी आ, जे इन्ना भी नहीं अपने बच्चों लिए करना तो फिर की फायदा जगीरदारी का? नहीं जा जा के तो जीता ना कोई काम करा ला, इतने सिर पसाई बैठी साडे दादी पोते दे नाल, खैड़ा भी छड़ दे मेरे मुंडे का, जो शुरू हो जाती है ना हाथ धो के ही वो मगर पै जाती है, फिर तो खैड़ा ही नहीं छड़ती मुंडे का। जो तुम उन्होंने सिर पर चढ़ाया वा फिर मैनू हाथ धो के वो पिछे तो पैना ही पैना ना, मैनू तो वोदिया आदत सुधारनिया ही पैनिया ना। नहीं की तू सिर पर चढ़ाया लाई आ, सिर पर उन्हें मैं चढ़ा नहीं गा, जगीरदारा का मुंडा जगीरदारा का, होर आ जो काम करने वाले उन्होंने न्याण सिर पर चढ़ा आ। महा महा रब ने मैनू पिछली उम्रे पोता दिता आ, तो मैं ये रीझा जा नहीं करते तो होर कि करने आ? मैनू सारा ही पता वा तुम आ गल किनू ला के कही आ, सोनू तो जी तू कही ना ये गल, मैं तुम्हें अगे भी बड़ी बारी कहा, तो मैं तुम्हें हूँ भी कह दी हाँ कि मम्मी ना उन्होंने नीवा विखाया करो, वह बड़े चंगे आ, वह इन्ने ईमानदार आ, सारी दिहाड़ी बेचारे साडा काम करते रहते जी जी वह करते फिरते, फिर भी तुम गल् कर नहीं हटते उन्होंने। जा नहीं जा एडी उन्होंने तू हमेतन, वो सवेर की कल काम कर रही है, जा जाके तो उन्होंने कोई काम करा, इतने साढ़े ना बहस ही जानी आ। नहीं मुंडे का फोन फटा जा नाल ही लै चलनी आ। वट चढ़िया इन। हाँ आ वे बीबी जी की कह दे, वह जिन्ने उम्र च वे ना इन्हों की सोच उन्नी छोटी है, दस जे अं गरीब हाँ तो साढ़े बच्चे के कोई रीझा चा नहीं है, जे तुम अमीर हो तो ताकि अमीरी बच्चे बिगाड़ नहीं दई है, कि कुछ सवार दी उन्होंने। हाँ है जी तू की होया वा, बड़ा मूँह सुट के बैठी आ। जीता की गल हुई आ, ठीक भी हाँ जे नहीं ठीक तो अंदर लम्बे पै जा जाके। नहीं बीबी जी कुछ भी नहीं होया, उदा ही बस। तो फिर मूँह कातों सुट के बैठी हाँ,
की गल हुई है? चल दस दस मेरी भैन। अपने बारी तो तू मैनू बड़ी छेती कह दिनी है कि बीबी जी मेरे ना हरेक दुख सुख साझा करया करो, तो हूँ अपने बारी अपनी कोई गल नहीं दसन दी मैनू। चल दस की गल आ बीबी जी। मैनू ना वड्डे बीबी जी की गल का बड़ा ही दुख लगा है। साढ़े भी कोई गरीबां की जिंदगी आ, जिहड़ा मर्जी सानू ला के गल कर जांदा है। तैनू भी पता उन्हां दी ते आदत आ, ते ओह आदत तो मजबूर आ। जदों मैं हर थां ते तेरे नाल खड़ी हाँ ना, मैं जो हैगी हाँ उन्हां नाल लड़ाई कर ली वह भी तेरे करके, फिर तू क्यों फिक्र कर दी है? बीबी जी मैनू पता है कि तुम हर थां ते मेरे नाल खड़े हो, पर फिर भी जो इदा की गल कर देंगे ना तो दुख तो लगता ही है ना फिर। पर बीबी जी हर थां पैसा ही नहीं ना साथ देता, बंदे का दिल भी तो वेखना पैंदा ना। इन्ना चिर हो गया सानू बीबी हुणां नाल काम करदिआं, उन्होंने इन्नी जिन्नी नहीं कदर कितें साडी कीती। अज तक एक मिठा बोल नहीं बोलिया उन्होंने साडे नाल, जदों भी बोलदे आ कौड़ा ही बोलदे आ। जी तां तैनू भी तो चंगी तरह पता वा मैं किन्ना हालातों चो लंघ के गई हाँ, तो किन्ना हालात जिन्हां दे नाल कट्टण डई आ, सारा ही पता तैनू। किस गल का भुलेखा तो नहीं ना बीबी जी? तुहाडे वल वेख वेख के तो मैं मजबूत होई आ। तूं बहुता ना सोचिया कर इन्हां बारे, ठीक है ना? चल तू मैनू ये दस जगीरदार साहब उठे आ, रोटी पानी खाधा उन्होंने कि नहीं? नहीं बीबी जी हाले सुते ही ने। चल आ जा फिर उन्होंने रोटी बनाई। दादी एवें ना मम्मी ने बैसया करो, कोई फायदा नहीं बैसन का। अज तो पार्टी बनती आ, मैं पास हो गया वा। हाँ पार्टी बनी आ, पार्टी क्यों नहीं करनी? तू दस तेन किन्ने पैसे चाहिए आ? दादी 3000 रुपया दे दो, बाहर मुंडिया ना पार्टी करूँगा। वे जा माँ अपनी कोल, उन्हू जाके कह भी दादी ने कहा आ भी पैसे दे मैनू, मैं पार्टी करनी आ। मैं नहीं जाके कहना दादी, मम्मी ने मेरे दुआले फिर हो जाना वा, आप ही जाके लिया दो तुम। चल मैं तेनू लिया देनी हाँ, तो सारे खर्चे ना आई, मेरे लिए भी खान कुछ लैके आई। कोई नहीं मैं ढाडे लिए भी लैके आऊँगा। चल ठीक है मैं देनी हाँ तेनू लिया के पैसे। लिया दो रब्बा, आ तो तू बहुत वधिया कीता। जिहड़ी इह घर च मेरी दादी हैगी आ, जिहड़ी मेरी रीझ चाहत पूरे करदी आ, नहीं तो मेरी तो इह घर च किसे ने सुनिया नहीं करनी। हाँ जी माता जी, ठीक हो? हाँ ठीक है पुत। तो जिहड़ी मैं दवाई लैके आया ही उहदे नाल फर्क पिया? हाँ बड़ा फर्क है मैनूं उहदे नाल। ते खा ली जे दवाई 3 बजे वाली? ना मैं तो चेता ही भुल गया 3 बजे की दवाई का। दी कमाल ही कर दे जे, दस दवाई लिया उन्दा फायदा ही की है जे खानी नहीं थे। संदीप मैनू टाइम ना दे दिंदी हुंदी ही, आज पता नहीं की करन रही है, मैं दित्ती नहीं उन्हें दवाई। चलो ठीक है मैं लेके आना। जा लिया फिर मैं खा लेनी। ओ सोनियो मम्मी नू दवाई नहीं दित्ती 3 बजे वाली? ओहो काम दे विच बिजी इन्ना हो गई, चेता ही भुल गया दवाई देन दा। चेता नहीं भुल गया, तू हुण बुढ़ी हो गई आ, ज्यादाश्त कमजोर हो गई हुण तेरी। ओ ठीक है पापा जी, मैं हो गई आ बुढ़ी, हो गई मेरी ज्यादाश्त कमजोर। हाँ। तुही खुश जे? मैं पूरा खुश हां, तू मान गई इस गल नू, मैं बड़ा खुश हां। ते चल इदां कर, ओ मैनू दस किथे आ दवाई, मैं दे दिना। ओ सामने पई जे सारे जाने। ठीक है राजा जी, बना लेने तुहाडी शहजादी वास्ते चाह, आ दासी ते भी थोड़ी बहुत रहम करिया करो, कोई होर कोई जां सेवा हैगी ते ओ दस दो। बल्ले दासीए ਉਹ ਦਾਸੀ ਹੁਕਮ ਦੇ ਕਰੇ, ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਹੁਣੇ ਹਾਜ਼ਰ ਕਰ ਦਿੰਨੇ ਆ। ਉਹ ਆਪਣੀ ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਨੂੰ ਕਹੋ ਕਿ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੱਥ ਵਟਾ ਦਿਆ ਕਰੇ। ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਹੁਣ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਵਾਏਂਗੀ, ਪੜ ਲੈਣ ਦੇ ਉਹਨੂੰ, ਉਦਾਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਵਾਲੀ ਰੱਖ ਲੈਨੇ ਆ ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਲੋੜ ਆ ਤੇ। ਬਸ ਠੀਕ ਆ, ਅੱਗੇ ਉਹਨੂੰ ਘੱਟ ਸਿਰ ਤੇ ਚੜਾਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਚੜਾਉਂਗੇ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਨਾ ਕਿ ਉਹ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਾਰ ਸਿੱਖ ਲਾ, ਕੱਲ ਨੂੰ ਅਗਲੇ ਘਰ ਜਾਣਾ ਆ, ਨੌਕਰਾਣੀ ਰੱਖਦੇ ਆ ਕੋਈ। ਉਹ ਕੋਈ ਨੀ ਕੰਮ ਹੀ ਸਿੱਖਣਾ ਸਾਰੀ ਉਮਰ, ਨਜ਼ਾਰੇ ਲੈਣ ਦੇ ਨੂੰ ਐਸ਼ ਕਰਨ ਦੇ ਕੁੜੀ ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਵਿਗਾੜਿਆ ਉਹਨੂੰ ਸਾਰਾ। ਮੈਂ ਨੀ ਵਿਗਾੜਿਆ, ਤਾਂ ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਹੱਥ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੀ।
पुत आ जड़ी तुम मेरी सेवा करते जे ना एदा करके मेरी ना 10 साल उम्र वध गई। मम्मी जी क्यों इदा दियां गल्लां करदे जे, जिन्नी तुहाडी रब ने लिखी आ ना उन्नी भोग के जाना वा, अहीं तां सिर्फ अपना फर्ज निभाउण डए आ। पुत जिंदगी जीण च ते कट्टण च बड़ा फर्क हुंदा आ, आ जिहड़ी तुसीं मेरी सेवा करदे आ मैं खुश रहिंदी आ, लागे मेरे बहिंदे जे ते मेरा मन खुश हुंदा वा, ते जे मैं कल्ली बहि के वावरौले करदी रहां ते उह जिंदगी थोड़ा कट्टण हुंदी आ, उह ते धक्के ही आ ना। मम्मी जी इदां दीआं गल्लां कह के ते मैनूं शर्मिंदा ना करो, सगो धन्नवाद सानूं तुहाडा करना चाहीदा, तुहाडे करके साडी जिंदगी सवारी गई गरीबां दी, नहीं तो पता नहीं अभी भी कितने धक्के खाते फिरना, अं मैं मेरी घरवाली ने तो मेरी धी ने। पर सच्ची गल आ रब बन के तुही टकरे जे सानू, इदा ना तुही क्या करो कि अं तुहाडी सेवा करते हैं, अं तो शुक्र करते हैं रब का कि सानू तुहाडी सेवा करन दा मौका मिल रहा, मेरे अपने माँ बाप तो है नहीं, जे वह होंगे तो उन्होंने भी तो इदा ही सेवा करनी ही ना, मैं तो समझ लो ताडे विचों ही अपने माँ प्यो नूं वेखदा वां, इस करके सानू इदां दी अगे तो कोई गल नहीं कहनी, बस खुश रहा करो तुसीं। खुश ही हाँ पुत, तो तां करके मैं तैनूं डई गल्लां बातां तेरे नाल करन। गल सुन पुत, मैनूं चेता आया वा तू रहम तैनूं स्कूटी लैके देण दी गल करन डिया है संदीप नाल। हाँ जी मम्मी जी, ओहदी ना बस इत्थे आ जांदी आ सुख ते, ते उहनूं टाइम नाल उठना पैंदा वा, कई वारी घरों भुखी चल जांदी आ, तो मैं चल अं उन्होंने स्कूटरी लैके दे दें, अपने टाइम के नाल चल जाया करूगी, बन्याणे नूं कड़ी नींद भी तो पूरी करनी चाहिए है कि नहीं। तो फिर लिया के क्यों नहीं दी? वो एक तो मैं कणकां वाले पासे रुझिया पिया ही, दूजा ना अगले हफ्ते वह जन्मदिन आने वाला वा। अच्छा, तो मैं सोच रहा वो जन्मदिन के उत्ते तोहफा देवे स्कूटरी का। आहो ये भी गल ठीक है, हाँ इस करके नहीं लिया के दी, उन्होंने ना दस्यो सरप्राइज ही दौ। आहो सरप्राइज ही देवे। वे पुत मैं इस गल की खुशी होन रही आ, जेड़े घर के ना एक एक चीज़ करके निकलती जान रही हैगी, उस घर एक एक करके आन रही आ, तो किन्नी सोहनी रौनक बन रही घर के, मैनू बड़ा चा चढ़ दिया। मम्मी जी ये ताडी भगती का फल वा, इस घर के फिर तो बरकत आ गई। चलो ठीक आ, मैं भी तुहाडे लागे बह के गल्लां करी जान रहा, उधर रहमत आने वाली होनी आ, उत्थे मुड़ के खलोती ने मैनू उड़ीकदी रहना वा, मैं उन्हें ले आवां जाके। जा जा पुत, 5 मिनट पहला ही जाया कर। आहो